अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद के सभी लोग ठीक होंगे और अपने अहल खाना का बहुत अच्छी तरीके से ख्याल रखते होंगे। आज देखिए, इस वक्त में कोरोना की एक बहुत भयानक महामारी चल रही है और इस वक्त में हर आदमी परेशान है और हर आदमी खौफज़दा है कि न जाने कब किसके साथ में क्या हो जाए और क्या पता अगला नंबर मेरा हो। तो इस तरह ये सोच सोच कर हर आदमी डर रहा है। हालांकि डरने की हाजत नहीं है, इतना ज़रूरी है कि हाँ, एहतियात ज़रूर करे। हर आदमी बचाव की जितनी भी कोशिश हो सके, जहाँ तक बच सके वहाँ तक बचे। तो देखिए, आज हम बात करने वाले हैं, आज हमारा टॉपिक है कोरोना पर एक बेहतरीन और जानदार नुस्खा, कि जिस नुस्खे के बारे में हमारे उस्ताद मोहतरम डॉक्टर हकीम नाजिम रज़ा साहब क़िबला BUMS, जो कि जिनका अस्पताल है और बरेली में इन्होंने एक सेंटर खोला है और इनकी तरफ से इज़्न आम है कि ये नुस्खा जो कोरोना का है ये आम किया जाए, सबको बताया जाए इसके बारे में, ताकि लोग फैज़याब हों। तो आज जबकि ऐसे हाल में लोग जो कि कोरोना से परेशान है, तो मैंने सोचा कि इस चैनल पर मैं भी एक वीडियो बनाकर कोरोना का जो नुस्खा हमारे उस्ताद मोहतरम का अता करदा है, उस नुस्खे को आम लोगों तक पहुंचाया जाए और सभी लोगों को उससे फैज़याब किया जाए। तो इसलिए मैं आज आपके सामने वो नुस्खा लेकर हाज़िर हूँ और बहुत कामयाब नुस्खा है और इसके फ़ायदे क्या क्या हैं, मैं इंशाअल्लाह ताला ये नुस्खा बताने के बाद आपको इसके फ़ायदे बताऊँगा। आप ख़ुद सुनकर हैरान हो जाएंगे कि ये इतने फ़ायदे हैं, तो हम ज़रूर इसको इस्तेमाल करें। तो फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं और बेशुमार फ़ायदे हैं। तो नुस्खा मैं आपको बता दूं, नुस्खा बहुत तेज़ी के साथ, चूँकि वीडियो लंबी हो जाती है, फिर आप कहते हैं कि इतनी देर बातें कर ली, पहले टॉपिक बता देते, जो बात थी वो बता देते। तो इसलिए ज़्यादा लफाजी ना करते हुए सिर्फ जो असल मुद्दा है वो बता दूं कि आज जो नुस्खा बयान करने वाला हूँ बहुत ही आसान और घरेलू नुस्खा है, बहुत ही सिंपल सा नुस्खा है। हर आदमी उसको आराम से अपने यूज़ में ला सकता है, इस्तेमाल में ला सकता है। और ऐसा भी नहीं कि साहब कुछ चीज़ें मिलने वाली नहीं है, बहुत ही ऐसी चीज़ें हैं जो घर में हमारे मिलने वाली हैं या आसपास मिल जाएंगी, घर में नहीं मिलेंगी। और सिर्फ 4 चीज़ें हैं। कोरोना का नुस्खा है, इसके फ़ायदे बहुत हैं। कोरोना जो इस चीज़ से ग्रस्त हो जाए, कोरोना तो है ही है, इसके अलावा किन किन चीज़ों में काम आता है वो मैं बताऊंगा आखिर में। पहले आप नुस्खा सुन लीजिए। तो चाहें तो आप अपना कापी कलम उठा लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, और चाहें तो आप इसको ऐसे याद कर लें। और अगर याद ना रख सकें और कागज़ भी ना हो लिखने के लिए, तो आप हमारी वीडियो को सेव कर लें, यूट्यूब से डाउनलोड कर सकते हैं आप इसको। और हाँ, नुस्खा बताने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दें और वीडियो खूब शेयर करें, ताकि हर बंदा इससे फ़ायदा हासिल कर सके। और जो कोरोना जैसे मोहलिक मर्ज़ में मुब्तला हो चुका है, वो भी इस वीडियो से और इस नुस्खे से फ़ायदा हासिल कर सकें। तो नुस्खा सुन लीजिए। नुस्खा ये है, सबसे पहला नंबर, सबसे पहले लेना हमें अदरक 5 ग्राम। 5 ग्राम अदरक, 5 ग्राम अदरक नोट कर लीजिए, 5 ग्राम अदरक। इसके साथ में दूसरी चीज़ है पान के पत्ते, 2 पान के पत्ते, पान के पत्ते 2 अदद, ये लिख लीजिए आप जल्दी से, 2 अदद पान के पत्ते लेने हैं। तीसरी चीज़ आपको नोट करनी है, लहसुन के 8 जवे, लहसुन के 8 जवे, ये नोट कर लीजिए आप। और चौथी चीज़ आपको नोट करनी है, 30 पुदीने के पत्ते, पुदीने के 30 पत्ते आप ले लीजिए। ये 4 चीज़ें आपको लेनी है। पहली चीज़ है अदरक 5 ग्राम लेनी है, दूसरी चीज़ 2 पान के पत्ते हैं, और तीसरी चीज़ है 8 लहसुन के जवे हैं, और चौथी चीज़ है पुदीने के 30 पत्ते। ये चारों चीज़ें आप ले लेने के बाद में तकरीबन 1 लीटर पानी में आप इसको खौला लें। 1 लीटर पानी में इसको खौलाएं, इतना खौला लें कि वो पानी खोलते खोलते आधा रह जाए। और जब वो पानी आधा रह जाए, तो उस पानी को, जो कि इस मर्ज़ में मुब्तला है या इस कोरोना जैसे मोहलिक मर्ज़ में मुब्तला हो चुका है, उसको 3 टाइम पिलाएं, सुबह दोपहर शाम, गुनगुना करके। तो ये आप 4-5 दिन इसको पिलाएं, तो इंशाल्लाह उसको बहुत फ़ायदा होगा। जो ऑक्सीजन की कमी हो रही है, सांस लेने में तकलीफ़ होती होगी, इंशाल्लाह तबारक व तआला इस नुस्खे से बहुत उसको फ़ायदा मिलेगा। और इसके अलावा, कोरोना के अलावा क्या क्या फ़ायदे हैं वो आप सुन लीजिए। अगर किसी को बहुत ज़्यादा खांसी है, सूखी खांसी या बलगमी खांसी है, तो उसको भी इससे फ़ायदा होगा। और दूसरी बात यह है, अगर किसी को सर्दी ज़ुकाम है, नाक बहती है और बेहिसाब उसको नज़ला ज़ुकाम होता है, तो उसको भी इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। और सबसे मेन बात ये कि अगर किसी के फेफड़े कमज़ोर हो रहे हैं, फेफड़ों में कमी आ रही है, या बलगम जम रहा है, या कहीं इन्फेक्शन हो चुका है हमारे गले में या फेफड़ों में, तो इस नुस्खे को आप इस्तेमाल कीजिए। मैं दावा के साथ कह सकता हूँ कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप इस नुस्खे से
ज़रूर फ़ायदा हासिल करेंगे, क्योंकि हमारे उस्ताद मोहतरम को ये अता करदा है और उस्ताद मोहतरम इस नुस्खे को आम करने के लिए आग्रह किया है, कहा भी है कि लोगों तक पहुँचाएँ, सारे लोग इससे फ़ायदा हासिल कर सकें। तो इसलिए मैंने भी आप ये वीडियो बनाकर आपके सामने ये नुस्खा पेश कर दिया। आप भी फ़ायदा हासिल करें और आपकी जो भी ताल्लुकात में उनको फ़ायदा हासिल कराएँ और वीडियो खूब शेयर कीजिए ताकि हर बंदा इससे फ़ायदा हासिल कर सके। तो नुस्खा समझ गए होंगे, तो मुझे इजाज़त दें और अपने घर वालों का ख्याल रखें, आस-पास वालों का ख्याल रखें, सफाई सुथराई रखें और अपनी एहतियात बरतें। कोरोना बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है। अपने तमाम कोशिशें कीजिए कि आप तक ये बीमारी ना पहुंच सके। अल्लाह तबारक व तआला हम सबों को, अगर हम बीमार हैं तो शिफ़ाए कामिला व आजिला अता फ़रमाए, तमाम परेशानियों से महफूज मामून फ़रमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।